स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल पे। मेरा नाम है अमन दयाल और आज की वीडियो में हम बात करेंगे लाक M2S की। होलीलैंड का लेटेस्ट माइक जो है ये एक अपग्रेड है लाक M2 का, जो कि प्रीवियस ईयर लॉन्च हुआ था। और इस सेटअप में क्या कुछ चेंजेस हुए हैं M2 के अगेंस्ट, वो भी हम डिटेल में देखेंगे। वीडियो की शुरुआत जो है कर लेते हैं। अगर बात कर ली जाए ना, तो आपको जो मेजर यूनिट जो बॉक्स के ऊपर देखते ही पता लग जाएगा M2 के अगेंस्ट, वो ये है कि एक तो ये मैग्नेटिक क्लिप जो M2 में आती थी, M2S में आपको वो नहीं मिलने वाली है। और सेकंड चीज़, जो रिसीवर था, कैमरा रिसीवर जो है, उसमें भी मेजर अपग्रेड किया गया है, उसको रिवैम्प किया गया है और अच्छे से अब जो बटन है, जो मेन रोटेटर जो था ना, वो कॉर्नर पे शिफ्ट कर दिया गया है। चलिए जी, एक काम कर लेते हैं, बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और फिर डिटेल में बात करें कि रिसीवर में और जो क्वालिटी है उसमें किस तरह की चेंजेस हैं। एक वीडियो और अपलोड करेंगे जिसमें दोनों का डिफरेंस जो है वो भी दिखाएंगे। बॉक्स पे कुछ स्पेसिफिकेशन, प्राइसिंग की डिटेल यहाँ पे दी हुई है। मेड इन चाइना ये प्रोडक्ट है और भैया इंडिया में अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट पे ईजिली अवेलेबल है। और बाकी तो भैया बॉक्स ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे एक यूज़र मैनुअल कम जो एक चेक शीट है जो बताती है कि आपको इस प्रोडक्ट मतलब इस बॉक्स में क्या क्या मिलने वाला है। तो ये कॉम्बो यूनिट है जिसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। मैं एक बार जब ये चीज़ें निकाल लूँगा तब भी आपको दिखाऊंगा। मीनवाइल मैं आपको बता दूँ, आप इसको कैमरा के साथ, DSLR कैमरा के साथ, एक्शन कैमरा के साथ, आईफोन के साथ और सैमसंग के साथ भी पेयर कर सकते हो। और यहाँ पे क्लियरली एक पेयरिंग का तरीका दिखाया, पेयरिंग नहीं मतलब क्लिप ऑन किस तरीके से करना वो दिखाया गया, क्योंकि थोड़ी कन्फ्यूज़न ना हो। होलीलैंड की ब्रांडिंग सबसे ऊपर काफ़ी बड़ी, मतलब जो प्रीवियस था बॉक्स जो था M2 का, उसमें कोई ब्रांडिंग नहीं थी इतनी बड़ी, बट इसमें है यहाँ टाइप सी चार्जिंग पोर्ट, जिससे आप इस बॉक्स को चार्ज कर सकते हो। 30 से 40 घंटे का ओवरऑल जो बैटरी बैकअप है ले सकते हो। अंदर की साइड कुछ इस तरीके का सेटअप है। जो सबसे अच्छी चीज़ मेरे को लगी इसमें ये कि भैया आप चाहे DSLR के साथ काम करते हो या फिर आईफोन या फिर सैमसंग के साथ, किसी भी मतलब एंड्रॉइड फ़ोन के साथ, तो अब जो ट्रांसमीटर है ना वो इसी के अंदर, मतलब सॉरी रिसीवर जो है ना, कैमरा के लिए और फ़ोन के लिए दोनों रिसीवर जो है इसके अंदर, लेकिन लाक M2 में ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं थी। इसमें जो रिसीवर था ना फ़ोन्स का, वो बॉक्स के अंदर नहीं था, वो बॉक्स के बाहर मिलते थे, सेपरेटली मिलते थे आपको। और यहाँ पे अगर आप कॉम्बो यूनिट खरीदते हैं तो बेसिकली, और ये देखो ये है ट्रांसमीटर, जो कि काफ़ी बड़ा चेंज है। इसमें जो ऊपर की साइड आप देख रहे हो ना, ये छोटी सी, यहाँ पे ट्रांसमीटर जो माइक्रोफोन है वो लगा हुआ माउंटेड यहाँ पे है। तो ये ही पार्ट जो है बाहर की तरफ दिखेगा। और ये कंपनी ने मतलब जो ब्रांडिंग है वो भी यहाँ पे नहीं दी, जो क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो नहीं चाहते कि ब्रांडिंग जो बाहर की तरफ दिखे। M2 में भी कुछ स्टिकर्स दिए हुए थे छुपाने के लिए। यहाँ पे एक बटन जो है दिया हुआ है जिससे आप नॉइस कैंसलेशन मोड ऑन ऑफ कर सकते हो। बाकी भैया ये क्लिप है, बहुत ही मजबूत अच्छी क्लिप है। मुझे लगता है किसी कैप पे या कहीं पे भी आप इसको यूज़ करना चाहोगे, बड़े आराम से इसको कर पाओगे। और ब्रांडिंग वाली बात तो मैंने बताई दी थी। माई होलीलैंड ने एक बहुत ही अच्छा स्टेप लिया है, मतलब ये चीज़ ठीक की है। ये 2 ट्रांसमीटर इसमें मिलते हैं और ये है रिसीवर, यूनिवर्सल रिसीवर है, क्योंकि अब इसमें जो है जो अपना आईफोन के लिए अलग से था वो नहीं मिलता, क्योंकि इसमें टाइप सी मिलता है। एक हाँ एडिशनल केबल जरूर प्रोवाइड कर दी गई है। ये गेन रोटेटर है जो कि कॉर्नर पे दे दिया, बिल्कुल ऐसे फिट कर दिया गया कि अगर मान के चलो आप गलती से, जो पहले M2 में प्रॉब्लम थी ना जो टच हो जाता था, वो चीज़ अब यहाँ पे नहीं बची। और ये जो क्लिप है ना, ये क्लिप नहीं दी गई, सिर्फ माउंट दे दिया गया कि अगर आप DSLR के ऊपर माउंट करना चाहो तो सिर्फ माउंट कर पाओगे, लेकिन क्लिप वाला ऑप्शन जो है यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया, जो कि M2 में होता था। यहाँ पे चार्जिंग पिन है, यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है। M2 में यहाँ पे 2 बटन आते थे, लेकिन यहाँ पे आपको सिंगल बटन मिलेगा नॉइस कैंसलेशन ऑन या ऑफ करने के लिए। ये TRS केबल के लिए आप कनेक्ट करना चाहो, ये डायरेक्ट GoPro वगैरह से कनेक्ट करना चाहो तो टाइप सी चार्जिंग पोर्ट भी, और डायरेक्ट इसको चार्ज करना चाहो तो भी कर सकते हो। और GoPro टाइप कैमरा जो है वो भी आप इसमें कनेक्ट कर पाओगे। अब अगर बात कर ली जाए बॉक्स की, तो यहाँ पे ऊपर होलीलैंड की ब्रांडिंग और यहाँ पे एक छोटी सी लाइट है जो बैटरी स्टेटस आपको दिखाती है। बाकी तो अगर बात कर ली जाए तो कुछ अलग से इसमें बॉक्स में कुछ नहीं है। बैटरी बैकअप मैंने बताया 30 से 40 घंटे का बैटरी बैकअप आपको मिल जाता है। अब भैया अगर आप प्रीवियस जनरेशन के आईफोन यानी कि 11, 12, 13, 14 तक भी यूज़ कर रहे हो, तो आप सोच रहे हो कि भैया आईफोन से कनेक्ट करने के लिए तो कॉम्बो यूनिट में कुछ है ही नहीं, है इसमें सब कुछ दिया हुआ है। अगर होलीलैंड ने इस चीज़ का ख्याल रखा है। और जो एडिशनल एक्सेसरीज है उसमें जैसे पाउच के साथ टाइप सी केबल है, जिससे आप चार्ज करने के काम कर लेते हो डिवाइस को। और साथ में ही ये लाइटनिंग केबल जो यहाँ पे दे दी गई है, लाइटनिंग पोर्ट के साथ जो आती है, टाइप C टू लाइटनिंग केबल कन्वर्टर है जो। और यहाँ पे DSLR के लिए केबल है और 2 मप्स आपको दे दिए, विंड मप्स हैं, कि अगर आपको हवा जब चल रही हो तब यूज़ करना हो तो आप इस पर माउंट कर सकते हो। अब रही बात भैया ऑडियो सैम्पल्स की, तो जल्दी से एक काम करते हैं, इनके ऑडियो सैम्पल्स इंडोर और आउटडोर जो है चेक कर लेते हैं। हाँ जी दोस्तों, ये जो ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है ये विदाउट माइक रिकॉर्ड हो रहा है। चलिए एक काम कर लेते हैं, लाक M2S को प्लग इन कर लेते हैं और फिर देखते हैं ऑडियो में क्या कुछ डिफरेंस आता है इंडोर में। उसके बाद सेम फुटेज जो है आउटडोर भी रिकॉर्ड करेंगे। दोस्तों अभी जो ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है लाक M2S से रिकॉर्ड हो रहा है। ऑडियो क्वालिटी में क्या कुछ चेंजेस हैं वो तो आपने देख ही लिया होगा। और अगर मैं बात करूँ कंपैरेटिवली लाक M2 की, तो M2S में बस मेरे को ये कि ये चीज़ तो शायद बहुत ही छोटी या टाइनी दिख रही होगी, लेकिन अगर कुछ चेंजेस करने हैं तो थोड़ा सा में भी इशू हो सकता है।
बट ये चीज़ जो है कुछ इस तरीके की प्लगइन हो, इसको कॉलर पे, कैप पे, आप कहीं भी आप प्लगइन करना चाहो कुछ इस तरीके से कर सकते हो। चलिए एक काम करते हैं, आउटडोर भी सैंपल जो है M2S के चेक कर लेते हैं। ये जो आउटडोर ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं ये विदाउट माइक रिकॉर्डर, जल्दी से लाक M2S को प्लग इन कर लेते हैं, फिर देखते हैं ऑडियो में क्या डिफरेंस आता है। ये जो ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है ये लाक M2S से रिकॉर्ड हो रहा है और अभी जो है नॉइज़ कैंसिलेशन मोड जो है मैंने ऑन नहीं किया, तो जल्दी से नॉइज़ कैंसिलेशन मोड जो है ऑन कर लेते हैं। ग्रीन लाइट जो है अब ऑन हो गई है ट्रांसमीटर पे और रिसीवर दोनों पे, और नॉइज़ कैंसिलेशन मोड ऑन हो गया। जो आउटडोर का नॉइज़ था वो कितना कम हो गया, आई थिंक आप ज़्यादा बेटर जज कर पाएँ। जैसे कि अभी मेरे पास से बाइक निकल रही है और मुझे लगता है कि ऐसे शोर भरे एटमॉस्फेयर में भी बहुत ही अच्छे से आप जो ऑडियो रिकॉर्ड कर पाओगे इस माइक से। दोस्तों ये थी हमारी लाक M2S की अनबॉक्सिंग, और इससे रिलेटेड अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा जल्दी जल्दी उनके आंसर देने के। और अगर आप बाई करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है और बाकी भी शॉप वाले ऑप्शन पे भी क्लिक करके आप इसको खरीद सकते हैं। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए, मिलते रहेंगे ऐसे वीडियोज़ के साथ।